मुंह में इनके चिल्लम काफी है भाई, दुश्मनी कम करो चिल मारो, मेरी एक हंसी तुम्हारे लिए काफी है भाई। इन्हें चली करेगा तो फांसी है भाई, एनीवे बनता है क्लासी है भाई, तेरी अगली देखा मैंने खास नहीं है भाई, जो मेरे पास वो तेरे पास नहीं है भाई, मेरे पास ही है भाई, मेरे पास ही है भाई, मेरा भाई बीच को उड़ाए, माल का धुआं सीधा हवे में उड़ाए, छोटा दिखता हूँ पर हाड़ू में भाई, जिसकी भी बारी है आने दे भाई। मैं मोबाइल का जमाना और तू पेजर है, तू नल्ला पाओ बनता है वो डेंजर है, तूने बोला तूने मेरा काम बनाया, ये बता क्या रफ्तार मेरा मैनेजर है। तूने मुझे मैच म्यूजिक से मिलाया पर वजह बेटा कुछ और था, भरोसा नहीं होता तो छोटे पाजी से पूछ ले, पैक गाना उनका सामने से कॉल था, लेबल से आ रहा मेरा गाना तेरी जली जली, खुश हूँ मैं तुझे देख के करूँ मैं खली बली, आगे चला गया मैं तू खड़ा वही वही, जनता भी जानती है रफ्तार अब सही नहीं, तेरे पास कुछ बोलने को है ही नहीं, तो मेरे करियर का स्ट्रगल दिखा रहा है। मचाएंगे सुन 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 मालूम है ना क्या, हाँ ये सारे झोलम झाल से दूर हूँ मैं, इसलिए तो मशहूर हूँ मैं, खाना सही समय पे नहीं खा पाता मजबूर हूँ मैं, और स्पेशल लाइन फॉर सब फेक रैपर्स, बेटा सुन तुम सिर्फ 4 बार के, हम 8 बार नहीं 9 बार नहीं बार बार के, सुधारूंगा मैं इन सबको मार मार के, मेरे काम से फेमस होना चाहते ये मेरे नाम से, झंड रैपरों की गिनती करता झंडू बाम से, जुबान से जिल्लत निकलेगी खून निकलेगा कान से, मुंह से नहीं बकते हैं ये बकते अपने, हाँ 5 साल की ये मेहनत, कब सोना कब खाना कब क्या करना मुझे कहमत, कितनों ने बोला रैप करके ना बरसे रहमत, तेरी क्या सुनूं बे मेरे माँ बाप है सहमत, चल बंद कर सीधा साउंड कम कर, तेरी ट्रक चलती है तो अपना चलता डंपर, बोल बच्चन में था चिल्लर साथ वाले किल्लर, काम करे कांड वाले लाइफ बेड़ा थ्रिलर, घूमे फिरे बस्ती में दिन रात मस्ती में, फिर भी काम किया बेटा खड़ा किया पिल्लर, जेब में था चिल्लर साथ वाले किल्लर, काम करे कांड वाले लाइफ बेड़ा थ्रिलर, घूमे फिरे बस्ती में दिन रात मस्ती में, फिर भी काम किया बेटा खड़ा किया पिल्लर। लाइफ इज इजी समझने की देरी है, नहीं समझा तो समझ ले जिंदगी तेरी लेरी है, बाकी बोल बच्चन राग रतन देने वाले बहुत बटन, अपन बहुत हार्ड बोले केक के ऊपर चेरी है, देख के ऊपर तेरी है, अपन खिला रहे आम पब्लिक खिला रही केरी है, मैं पागल सा रैपर हूँ ये बात सबको पता है, आज मैं कुछ नहीं पर बहुत जल्द मैं बहुत कुछ, तैयार हूँ देने फटके मेरे बारे बोल कुछ जब मैं सामने खड़ा हूँ, तू भी जानता है मैं तुझसे बड़ा हूँ, अकल से शक्ल से क्योंकि मैंने कल से देखा कितने लोगों को मेरे नकल से, जो आगे बढ़े फिर भी आगे खड़े लाऊं, यहाँ तक खाने को कितना को झेलाऊं, खेलाऊं पेलाऊं गूंगा मैं मेलाऊं, बंटा की बोली का शब्दों का खेलाऊं, हर जगह फैलाऊं ना किसी का चेलाऊं, सुन सुन मैं कितनों की